क्या नाम है सर आपका? मेरा नाम विष्णु है। कहाँ से आए थे आप? मैं लक्ष्मी नगर से आया था। लक्ष्मी नगर से ही हैं जी। आप? ठीक है, क्या प्रॉब्लम थी आपको? मेरे दर्द था एक। कमर से लेके कमर पैरों में से- दर्द जा रहा था आपके? जी। अब हमने आपको ट्रीटमेंट दिया है। जी। ट्रीटमेंट के बाद कैसा लग रहा है आपको? हल्का हो गया। बहुत हल्का हो गया है? जी। पहले से बहुत बेहतर है? जी। ठीक है, आइए उठ बैठ के देखिए, भाग चल के देखिए। कितने साल से दिक्कत थी आपको ये हो गया 1-1.5 साल हो गया। 1-1.5 साल से दिक्कत जी। थी। अब हमने आपको ट्रीटमेंट दिया है, बढ़िया हो गया है बिल्कुल। जी जी। ठीक है।